तो फ्रेंड्स आज हमारा कंप्यूटर हार्डवेयर का एक और नया वीडियो है। तो पिछली वीडियो में आपको समझाया था कि कितने टाइप का हमारे कम्युनिकेशन और कम्युनिकेशन के थ्रू हमारे जो सिग्नल जाते हैं यहाँ पर जो हमारे केबल्स होते हैं, तो केबल्स हमारे के अंदर की सिस्टम वर्कआउट करने को समझाया था। तभी तो हमारे में बहुत कुछ समझा दिया था बेसिक कंप्यूटर की यूज के बारे में, बेसिक कंप्यूटर नॉलेज के बारे में। कंप्यूटर का पूरा नेम बताया था, कंप्यूटर का पावर कितना चाहिए कम से कम, कितने टाइप्स के हमारे कंप्यूटर होते हैं, पर्सनल कंप्यूटर क्या होता है, डेस्कटॉप लैपटॉप में क्या फर्क होता है, तो फोर टेबल के पीसी क्या, मैंने कंप्यूटर पीसी क्या होता है। मैंने आपको सुपर कंप्यूटर भी समझाया था कितने टाइप के सुपर कंप्यूटर होते हैं। उसके अलावा मैंने आपको सर्वर सिस्टम और सर्वर रूम्स बताए थे। यहाँ पर मेन फ्रेम कंप्यूटर क्या होता है, ये किस तरह के होते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम किस तरह की होती है। यहाँ पर एम्बेडेड कंप्यूटर बताया था कि ऐसे कंप्यूटर जो छोटे होते हैं लेकिन कंप्यूटर की तरह ही काम करते हैं। यहाँ पर कुछ ऐसे कंप्यूटर की सर्किट्स भी बताई थी, काफ़ी छोटे होते हैं लेकिन काफ़ी हाई लेवल के वर्कआउट करते हैं। तो मैं समझा कि क्या हार्डवेयर होता है, हार्डवेयर का सिस्टम समझा था, हार्डवेयर किसको कहते हैं, ये भी आपको समझा वीडियो जाकर देखिए, क्योंकि आप कंप्यूटर की हार्डवेयर की डिवाइसेस हार्डवेयर कोर्सेज को पढ़ रहे हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर देख सकते कि अब जो भी अभी पढ़ रहे हैं यहाँ पर कनेक्टर भी हम पढ़ेंगे। लेकिन अगर जैसे जैसे हमारा जो सिस्टम की बात की जाए तो हम पोर्ट के बारे में भी पढ़ रहे हैं, वीजीए पोर्ट के बारे में। तो आज हम जो पढ़ाई करेंगे वीजीए पोर्ट की, जैसे कि अंदर जैसे कि ये PS2 पोर्ट में पढ़ा दिया था, कलर कोड क्या था, PS2 पोर्ट क्या होता है यहाँ पे ये समझाया था। PS2 पोर्ट का क्या है, यूएसबी समझा दिया था, यूएसबी पोर्ट क्या होता है, पावर पोर्ट समझा दिया था। ये सभी वीडियो को जाकर देखिए, ध्यान से समझिए कि कौन सी चीज़ किस तरह से काम करती है, यूएसबी पोर्ट क्या होती है, यूएसबी टेक्नोलॉजी कहाँ से है, किस तरह से यूज़ हुई, और इसके अंदर भी कौन कौन से फंक्शंस वगैरह कम्युनिकेशन सिस्टम से यहाँ पर ये भी समझाता है कि जब भी हमको भी यूएसबी करते तो यूएसबी स्टार्ट करते हैं तो यूएसबी किस तरह से वर्क करता है यहाँ पर, उसके भी कौन कौन से फीचर्स, इसके कौन कौन से भी अलग डिफरेंट टास्क होते हैं यहाँ पर, और उसके अंदर किस तरह के सिग्नल्स जाते हैं यहाँ पर, डेटा प्लस माइनस डीसीएस और ग्राउंड्स वगैरह यहाँ पर सकते हो। फिर यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि टाइप जो होते हैं वो हर टाइप्स का कितना कितना यहाँ पर पिन्स होती है, यहाँ पर कौन कौन से किस तरह के डिवाइस आप लगा सकते हैं यहाँ पर ये भी समझाया था। यहाँ पर यूएसबी के अलावा यहाँ पर स्टैंडर्ड बताते हैं कि यूएसबी कितने टाइप के होते हैं, उसके अंदर कौन कौन सी वायर्स सिग्नल्स ले जाती है। उसके अलावा मैंने को इसके ड्राइवर के बारे में बताया। ओके, तो ये वीडियो जाकर देखे। इसकी लिमिटेशन क्या होती है यूएसबी की, ये भी समझाया था कि रेड वाइट ग्रीन ब्लैक वगैरह जो जैसे कि यहाँ पर ब्रॉडकास्ट वगैरह सिग्नल्स जो होते हैं हमारे किस तरह से होते हैं, यहाँ पर सिग्नल को ट्रांसफर किस तरह से होता है हमारा कंप्यूटर से। और समझा था कि यूएसबी की कितने टाइप्स की जो सिस्टम यूज होते हैं यहाँ पर। फिर आपको समझाया था कि जब भी हम यूएसबी कोई भी डिवाइस कनेक्ट करते हैं तो हमारे मदरबोर्ड के कौन कौन से टाइप्स के यूएसबी पोर्ट्स होते हैं, तो जैसे कि यूएसबी 1.0, यूएसबी 2.0, यूएसबी 3.0, यूएसबी 3.1, यूएसबी टाइप सी अपने पर बताया था। हर टेक्नोलॉजी के मैंने आपको सिस्टम बताई थी यहाँ पर। ओके, और उसकी काफ़ी इम्प्रूवमेंट वगैरह बताई थी। तो देख सकते कि यहाँ पर यूएसबी 1945 से लेकर अभी तक, मतलब 1995 मतलब 1995 से लेकर अब तक ये यूएसबी चला है 1995 के अंदर। तो यहाँ पर जैसे यूएसबी टाइप्स और डिवाइसेस है, यहाँ पर जैसे कि पेन ड्राइव वगैरह जो है, ये वायरलेस वगैरह जो हमारे ड्राइवर जो अगर प्रॉब्लम होती है तो किस तरह से सॉल्व आउट कर सकते हैं। और इसके अलावा मैंने वीजीए पोर्ट को बताया था, वीजीए पोर्ट क्या होता है। यहाँ पर अभी हमारा वीडियो चल रहा है, अभी वीजीए पोर्ट की कम्युनिकेशन वगैरह अभी मैं बताया था पिछली कुछ वीडियोस के अंदर कि हमारे जो वीजीए एडेप्टर्स होते हैं क्या होता है, यहाँ पर कन्वर्टर्स क्या होते हैं। इसके अंदर मेरे को समझाते कि वीजीए को क्यों कन्वर्ट वगैरह करते हैं यहाँ पर। ओके, तो ये सभी वीडियो को पार्ट वाइज देखे वरना आपको पता नहीं चलेगा वहाँ, या तो फिर आप प्रॉब्लम में आ जाओगे। तो जब भी आपको नई टेक्नोलॉजी पढ़ रहे हो सर्वर वगैरह तो आपको ये पता होना चाहिए। मैंने आपको विजय केबल के बारे में बात किया था कि सीरियल पोर्ट और विजय केबल को क्यों इस तरह से क्रिएट किया गया है। और फिजिकल डिजाइन आप देख सकते हैं कि फिजिकल डिजाइन कुछ इस तरह से बताया था मैंने आपको। फिजिकल डिजाइन का भी मैंने वीडियो बना कर रखा हुआ है, वो ध्यान से देखिए कि फिजिकल डिजाइन के अंदर विजय पोर्ट किस तरह से उसको क्रिएट किया गया, क्यों किया गया। और इसके अलावा बीएनसी विजय कंटेंट, तो आप देख सकते हो कि ये हमारा विजय पोर्ट वगैरह देख सकते हो यहाँ पर। ओके, तो एक्सटेंडर्स हम पढ़ेंगे, एक्सटेंडर्स क्या होता है, एक्सटेंडर की कौन कौन सी एक खास चीज़ें होती हैं यहाँ पर। ओके, तो ध्यान से देखेंगे कि हमारे एक्सटेंडर्स क्या होता है विजय के अंदर। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यूट्यूब पर मैंने कुछ और नए चेंजेस किए यहाँ पर मेरे चैनल के ऊपर। तो यहाँ पर आपको यहाँ आना है और यूट्यूब ओपन कर लेना है, या तो फिर आपके पास मोबाइल हो तो मोबाइल की एप्लीकेशन ओपन कर लेनी है और फिर यहाँ पर लिखना है कंप्यूटर नॉलेज एंड ट्रेनर। तो ये जो एक मेरा नाम चेंज कर दिया है मेरे चैनल का, क्योंकि ये आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आए। तो पहले यहाँ पर देख सकते हो कि जैसे मैं ये एंटर करता हूँ नेम, तो मेरे सामने एक ये जो देख सकते हो कि सामने ये मेरा लोगो है चैनल का। तो जो पुराने मेरे वीडियोस है उसके लिए भी मैंने यहाँ पर जो है नेम पुराना रखा हुआ है, लेकिन अभी ये मैं पुराना नेम हटाकर देख सकते हो कि पुराने जो मेरे वीडियो से या तो फिर आप कन्फ्यूज ना हो, इसलिए यही मैंने रखा है। लेकिन आपको सर्च करना है इसी तरह से के। तो ये एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, और सब्सक्राइब करने के बाद आपको बेल आइकन पर क्लिक करना है, जिससे जो भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँगा आपको पता चल जाए कि किस टॉपिक पर है। और यहाँ पर प्लेलिस्ट पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारी प्लेलिस्ट के अंदर आपको मिलेगी। ओके, बहुत सारे अलग तरह के कोर्सेज मिलेंगे। प्लस यहाँ पर आप देख सकते हो कि बेसिक नॉलेज के लिए भी आपको मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हो कि बेसिक कंप्यूटर्स के लिए। तो मेन जो चीज़ें हैं यहाँ पर देख सकते हो कि कुछ मैंने पहले आपको विंडोज 7 का बेसिक आपको प्लेलिस्ट ओपन करना होगा, लेकिन मैं यहाँ पर आपको बेसिक कंप्यूटर्स के ऊपर क्लिक करके बताता हूँ। तो ये जो है यहाँ पर थोड़ी सी जानकारी बताएगी किस तरह से ड्राइवर को इंस्टॉल करना है, विंडोज 7 के अंदर कौन कौन से फीचर्स है। जो नए कंप्यूटर को सीखना चाहते हैं या फिर उनको पता ही नहीं है कि क्या है यहाँ पर इन कंप्यूटर के अंदर, कंप्यूटर के सिस्टम के अंदर 7 विंडोज है, 8 विंडो 8.1 विंडो 10, इन सभी की मैंने प्लेस बना कर रखी हुई है। प्लस मैंने यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर क्या ऑपरेटिंग सिस्टम है, किस तरह से इंस्टॉलेशन करना है, ये प्लेलिस्ट आपको मिलेगी। ओके, तो इस प्लेलिस्ट के अंदर भी आपको अलग तरह की इंफॉर्मेशन ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए। तो ये प्लेलिस्ट चेक कीजिए, सभी वीडियो पार्ट वाइज होती है, सभी वीडियो मेरी जो होती है वो इंफॉर्मेशन वाइज होती है। पेटीएम, मिंत्रा, याहू, ट्विटर क्या होती है, ट्विटर के कौन कौन सिक्योरिटी फीचर कौन कौन से है, फेसबुक क्या है, फेसबुक के अंदर कौन कौन से फीचर्स वगैरह होते हैं यहाँ पर मैंने बताया यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको देख सकते हो कि और भी बहुत सारे आपको बेसिक कंप्यूटर यूज़र पर क्लिक करना है, यहाँ पर बेसिक कंप्यूटर नॉलेज के ऊपर, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और जब तक आपको कोई कंप्यूटर की नॉलेज नहीं तब बेसिक पे ही स्टार्ट कीजिए। ओके, तो ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ओके, तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बहुत कुछ बताया था कि वीजीए क्या है, वीजीए पोर्ट क्या होता है, किस तरह से होता है, किस तरह से सिस्टम होती है, इसकी फिजिकल डिज़ाइन क्या होती है, उसका डिवाइस किस तरह से होता है, कन्वर्टर्स क्या होता है, एडेप्टर्स क्या होता है। अब एक्सटर्नल जो होता है क्या होता है, क्या वीजीए स्टैंडर्ड इज एन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस that increase the signal strength from a VGA port, most often from a computer। तो VGA ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस है, स्टैंडर्ड VGA एक्सटेंडर जिसको बोलते हैं। VGA एक्सटेंडर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है कि वो क्या करता है, सिग्नल की स्ट्रेंथ को बढ़ा देता है। मतलब जैसे कि हम एम्पलीफायर, अगर आपने ध्यान से सुना होगा कि बड़े बड़े डीजे बजाने वाले लोग जो होते हैं उनके अंदर एम्पलीफायर सिस्टम्स होती है, वो सिग्नल जो कम होता है उसको क्या ज़्यादा बढ़ा देते हैं, तो और ज़्यादा आपको अच्छा गाना सुनने को मिले, या तो फिर आपको ध्यान से देखो डीजे जहाँ पर बजता है यहाँ पर, तो वो क्या होता है कि वो काम होता है उसका, जो सिग्नल्स को बढ़ाने का काम वो होता है हमारे अंदर डीजे के साथ जुड़े हुए एम्पलीफायर का काम होता है। अब बात करते हैं कि जो सॉन्ग्स बजता है वो तो हमारा उनकी डिवाइसेस होती है, सीडी हो या डीवीडी प्लेयर से भी आप बजा सकते हो, आप कंप्यूटर से भी बजा सकते हो, और दूसरा होता है उसका मिक्सर। तो ये मिक्सर वगैरह या सीडी या लैपटॉप, इसके अंदर जो हमारा म्यूजिक स्टोर होता है मासिक, तो वो जो सिग्नल्स निकल के आते हैं वो सीधे जाते हैं एम्पलीफायर के अंदर। जैसे एम्पलीफायर के अंदर बाहर निकलते वो काफ़ी हाई लेवल के वोल्ट में निकलते हैं कि कितने वोल्ट का आपका यहाँ पर एम्पलीफायर है। तो यहाँ उसी तरह से इस सिग्नल को क्या कर सकते हो, बढ़ा सकते हैं।
तो ये एक्सटर्नल डिवाइस का नाम है, उसका इंक्रीज कर सकते कहाँ से, मोस्ट ऑफ्टन फ्रॉम कंप्यूटर। कंप्यूटर मान लो कि आपका एक रूम में है और तीसरे रूम के अंदर आपका कोई एलईडी लगाया हुआ है और उसको आपको बढ़ाना है, उसके सिग्नल बहुत ही वीक आ रहा है, कम आ रहा है, तो आप उस टाइम एक्सटर्नल सिग्नल को यूज करो, तब ये काम आएगा। तो इसके लिए आपके पे डिपेंड ये है कि कितना लंबा लेंथ आपका केबल है, और जैसे जैसे उसकी लंबाई बढ़ती जाएगी उतने सिग्नल जो होते हैं वो वीक होते जाएंगे। ज़्यादातर कंप्यूटर जो होते हैं, जितने भी होते हैं, वो कंप्यूटर अपने हिसाब से जो सिग्नल वो ट्रांसफर तो करते ही हैं, लेकिन डिस्टेंस ज़्यादा होने के कारण, मतलब लंबाई ज़्यादा होने के कारण वो सिग्नल धीरे धीरे क्या होता है, वीक हो जाता है। तो वीजीए पोर्ट की मैं बात करूँ तो वीजीए पोर्ट जो होता है वो 16 ओम्स के अंदर वो इतना होता है, या फिर उसकी स्पीड बात है 15 हर्ट्ज या 16 हर्ट्ज के अंदर होता है। लेकिन वो जैसे ही वो लॉन्ग डिस्टेंस पे जाता है, मतलब ये जो मैंने पिछले कुछ वीडियो के अंदर बताया था कि रिफ्रेश रेट वगैरह क्या होता है वगैरह, जो भी होगा वो हमारे 2 मीटर का वायर हो या 1 मीटर का वायर हो, तो ज़्यादातर ये 1 मीटर का ही वायर हम देते हैं, हमारा जो स्टैंडर्ड होता है। ओके, तो वो होता है हमारा वीजे का स्टैंडर्ड एक साइज वगैरह। ओके, लेकिन मान के चलते हैं कि इसको बहुत ही लंबा डिस्टेंस करना है, अगर कोई आपका इवेंट है या प्रोजेक्टर है या तो फिर कोई ऐसा सिस्टम वगैरह जो जैसे कि अगर बहुत ही हाई लेवल का कोई शो है और काफ़ी उसको दूर में रखा है, आपका कंप्यूटर जो मेन है वो भी काफ़ी दूर है, तो इन दोनों के बीच में एक डिवाइस लगाना पड़ेगा जिसको कहते हैं इंक्रीज करने के लिए, सिग्नल को बढ़ाने के लिए। तो उसको वीजी एक्सटेंडर आपको एक डिवाइस लगाना पड़ेगा, वरना वो सिग्नल क्या होता है, वो सिग्नल वीक हो जाता है, आपको परफेक्टली उतना डिस्प्ले के ऊपर दिखाई नहीं देता है। तो वीजीए पोर्ट जो होता है हमारा कंप्यूटर से, जो हमारा मदरबोर्ड उतना तो वो देता ही रहेगा, लेकिन मेन प्रॉब्लम ये होती है कि जैसे सिग्नल बीच में जो होते हैं वो वीक होने के कारण हमारा कभी कभी हमारे वीजीए पोर्ट के ऐसा वीक होने के कारण हमारे डिस्प्ले के अंदर से दिखाई नहीं देता है, कभी कभी रुक रुक के चलता है, कभी कभी हमारा जो माउस पॉइंट होता है वो भी काफ़ी धीमा होता हो जाता है, यहाँ पर काफ़ी कम इसकी स्पीड हो जाती है। तो ये जो होता है वो सिग्नल कम होने के कारण, उसको सिग्नल क्या हो जाता है, कम हो जाते हैं, मतलब वो काफ़ी वीक हो जाता है। तो उसको बढ़ाने के लिए हम यहाँ करते हैं क्या, यूज़ करते हैं वीजीए एक्सटेंडर यूज़ करते हैं। तो हर वो चीज़ जी हमें इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम में, हमारी इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजी में जितना डिस्टेंस ज़्यादा लंबा होगा और सिग्नल जो आपका ट्रैवल करने का बहुत ही कम स्पीड होगी, तो वो सिग्नल ऑब्वियसली सही में वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, वो इतना स्पीड में नहीं जाता है। तो इसके कारण ही हमारे सिग्नल को बढ़ाने के लिए वीजे एक्सटेंडर करके एक डिवाइसेस होता है। ओके, तो इसको आपको लगाना ही पड़ेगा, उसके अलावा आपके पास कोई ऑप्शन है ही नहीं। तो अगर कुछ ऐसे कन्वर्टर्स भी आते हैं आपके सिग्नल को आपको बूस्ट करने के लिए, तो वो क्या करता है, सिग्नल को बढ़ा देता है, उसको उतनी ही स्पीड पर वो ला के सेट कर देता है यहाँ पर। तो जहाँ जहाँ आपका सिग्नल वीक होता है वहाँ वहाँ आपको लगाना पड़ेगा एक्सटेंडर्स को, हो सकता है 2 भी लगाने पड़े, तो वो कितने मीटर के दायरे के अंदर आपको लगाने हैं। तो मानते चलते कि आपका कंप्यूटर यहाँ पर दोनों मॉनिटर के बीच में, मॉनिटर और कंप्यूटर के बीच में 10 मीटर का डिस्टेंस है या 3 मीटर का डिस्टेंस या 5, ये वीजे केबल की हम बात करें तो वीजे कम से कम 3 मीटर के बाद वो क्या करता है, सिग्नल अपना बहुत ही कम करने का स्टार्ट कर देता है, जैसे कि 10 मीटर हो या 15 मीटर तो होता है, और सिग्नल कम हो जाएंगे। तो आपको ये देखना होगा कि कितने डिस्टेंस के अंदर इसके सिग्नल जो होती है वीक हो जाते हैं। ऐसे में आपको देखोगे कि जो वीक होते हैं वो ज़्यादातर 3 मीटर के बाद स्टार्ट हो जाते हैं। तो ऐसा ना हो, इसलिए जैसे 3 मीटर होता तो उसकी दूसरी जगह आपको ये वीजे एक्सटेंडर डिवाइस लगाना पड़ेगा, उसको पावर देनी होगी, और वहाँ से दूसरा एक और पिन उसी तरह से वीजे पोर्ट का होगा, वहाँ से आप कनेक्ट करके फिर आप मॉनिटर में कनेक्ट कर सकते हो। तो ये जो होता है वो सिग्नल होता है आपका पोस्ट, मतलब सिग्नल जो होता है काफ़ी हाई लेवल का बढ़ा देगा आपका। ओके, तो ये स्ट्रेंथ जो होती है उसकी वीजे पोर्ट की, उसकी वो एक्सटेंडर क्या करता है, वो बढ़ा देता है, इंक्रीज करता है उस डिवाइस, वो डिवाइस इसीलिए बना गया है यहाँ पर। तो ये प्रॉब्लम कब आती थी, जब भी हमारा जो कोई भी कंप्यूटर का और
डेस्कटॉप का डिस्टेंस बहुत ही लॉन्ग हो जाता है। मतलब नॉर्मली हमारे घर के अंदर 1 मीटर या 2 मीटर ज़्यादा से ज़्यादा हमारा केबल लेते हैं, लेकिन मान के चलते हैं कि ये डेस्कटॉप यहाँ पर हमारा है, यहाँ पर लैपटॉप हमारा है, और पीछे जो एलसीडी है एलईडी है उसका डिस्टेंस काफ़ी बहुत ही लंबा है। मतलब उसकी जो लंबाई है बहुत काफ़ी बड़ी, मतलब कि 15 मीटर पकड़ चलते, 20 मीटर ले लेते, ठीक है। तो 20 मीटर का जितना भी हमारा लंबाई है वो 5 मीटर का केबल आपका लेना होगा, फिर उसके अंदर एक्सटर्नल लगाना, फिर 5 मीटर का लेना। तो ये जो डिवाइसेस होती है वो इसलिए लगाई जाती है क्योंकि आपका सिग्नल वीक ना हो। अगर सिग्नल वीक होगा तो जो भी आप जो काम कर रहे हो या फिर कोई भी आपका कोई शो चल रहा है, लाइव टेलीकास्ट चल रहा है, या फिर कोई एनिमेशन वगैरह कर रहा है वो दूसरे बिल्डिंग में या दूसरे रूम में, तो ऐसे में क्या होता है कि वो सिग्नल काफ़ी वीक होने के कारण वो स्टार्ट नहीं होगा। अगर आप ध्यान से हमारे इस तरह से इस वीडियो को यहाँ पर इस पिक्चर को देखोगे तो ये वीजीए पोर्ट का प्रॉब्लम नहीं होता है, ये प्रॉब्लम हमारे होते हैं, हमारे सिग्नल्स जो होते हैं उसकी ये प्रॉब्लम होता है यहाँ पर। तो मल्टी हमारा दे ऑफ्टन यूज स्कूल बिजनेस होम मल्टीपल monitors are using VGA port in of or VGA vitamin monitor computer will easily long। तो एग्जैक्टली एक्सक्लूसिव लॉन्ग सिस्टम होता है जब हमारे जो आ, क्या होता है कि जब हमारा कोई स्कूल या बिजनेस या कुछ हो हमारे घर, या तो फिर कोई ऐसा मॉनिटर जहाँ पर आपको मल्टीपल चलाना है, मतलब एक ही कंप्यूटर के अंदर 3-4 आपको मॉनिटर चलाना है लॉन्ग डिस्टेंस पर। तो क्या होता है कि ये मॉनिटर का जो हमारा सिग्नल्स होते हैं वो वीक हो जाता है। अब ये एग्जैक्टली मॉनिटर जो होते हैं वो काफ़ी हाई लेवल के हो या स्मॉल लेवल के भी हो, लेकिन जो डिस्टेंस जो होता है वो लंबा होने के कारण ये जो हमारा जो सिस्टम होता है वो काफ़ी प्रॉब्लम होती है यहाँ पर। तो जब भी हमारा कोई भी पिक्चर क्वालिटी या कोई भी हमारी जो होती है वो उसके अंदर क्या होता है कि पिक्चर ब्लर होता है, मतलब ब्लर मतलब वो पिक्चर काफ़ी क्लियरिटी नहीं मिलेगी, या तो फिर कुछ आपको कर्सर का प्रॉब्लम हो गया, या फिर जो काफ़ी हाई लेवल का जो वर्कआउट आप करते हो, काफ़ी हाई लेवल का जो आपको कोई डेफिनेशन मतलब हाई लेवल का कोई पिक्चर स्टार्ट करते हो या फिर, तो वो वीजीए केबल जो लॉन्ग डिस्टेंस होने के कारण मतलब उसकी जो लंबाई बढ़ने के कारण वो कभी भी आपको क्लियरिटी देखा नहीं मिलेगी। इसका जो जैसे देखिए आफ्टर पिक्चर अपने ब्लर and or minor effects is the cable runs too far without extender। तो बहुत ही प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि माइनर प्रॉब्लम इसके अंदर आने ही वाली है क्योंकि अपने बीच में वो सिग्नल को वीक हो जाता है आपका केबल के कारण, क्योंकि उसका जो डिस्टेंस है हमारा जो कॉपरा जो हमारा है मेन मदरबोर्ड जो है और उससे जो सिग्नल जो निकलते हैं वो कुछ डिस्टेंस के अंदर क्या होता है वीक हो जाता है। तो ज़्यादातर 3 मीटर के बाद क्या होता है कि वो वीक होना शुरू हो जाता है। सिग्नल को वीक होना इसलिए होता है क्योंकि जैसे जैसे कोई भी कम्युनिकेशन सिस्टम हो या कोई भी आपको इलेक्ट्रॉनिक चीज़ है, डेटा हो या सिग्नल्स हो या इलेक्ट्रिकल कोई भी चीज़ हो, जैसे जैसे उसका डिस्टेंस ज़्यादा लंबा होता है तो वो सिग्नल क्या होता है कम हो जाता है यहाँ पर सिस्टम। ये इसकी मेन प्रॉब्लम होती है। तो एक्सटेंडर क्या करता है कि उस जगह से उस सिग्नल को पिकअप कर लेता है, फिर उसके अंदर और अच्छी तरह से हाई लेवल की जो फ्रीक्वेंसी वगैरह जो बूस्ट करके फिर से उस सिग्नल को काफ़ी पहले की तरह कर लेता है। ये एक्सटेंडर का काम होता है, ये डिवाइस का काम होता है। तो मैंने अभी कहा था कि जब भी हमारा कोई भी डीजे बजाते हैं या फिर कोई भी आपने देखा होगा शादी वगैरह में, तो जो डीजे बजाने वाला होता है वो सिग्नल बनाता है, जो भी इसका जो सिग्नल बनता है गाने का वो बनता है दो चीज़ों की वजह से। पहला उसका लैपटॉप, दूसरा होता है मिक्सर करके। लेकिन जो सिग्नल को काफ़ी हाई लेवल के अंदर बहुत ही ज़्यादा आवाज़ में बजाना होगा उसको, तो उसके चाहिए एक एम्पलीफायर। डिपेंड है वो कितने वोल्ट का एम्पलीफायर यूज़ करें, 100 वोल्ट या 200 वोल्ट। ओके, तो ये जो होता है यहाँ पर विदाउट एक्सटेंडर ये भी एक एम्पलीफायर की तरह ही काम करता है, और ये देखा जाए तो एक एम्पलीफायर की तरह ही काम करता है, उसी के वजह से ये वर्क होता है यहाँ पर। तो वीजीए एक्सटेंडर आर समटाइम कॉल्ड वीजीए बूस्टर, जैसे कि मैंने कहा इसको कहते हैं कुछ टाइम्स के लिए बूस्टर। तो
कुछ लोग उसको वीजीए बूस्टर भी बोलते हैं। तो वीजीए बूस्टर जो होते हैं वो काफ़ी हाई लेवल के होते हैं, काफ़ी डिफरेंट वॉइस के भी होते हैं। यहाँ पर एक सिग्नल से आप और भी दूसरे मॉनिटर्स को क्या कर सकते हो, बूस्ट करवा सकते हो यहाँ पर। तो ये वीजीए बूस्टर जो होती है काफ़ी हाई लेवल के जो वर्कआउट वगैरह करने के लिए जो स्टैंडर्ड्स होते हैं यहाँ पर। तो जब भी हम कोई भी पिक्चर हमारी कंप्लीटली क्लियर नहीं होती, जैसे कि मैं यूँ कहूँ कि मैंने कोई एक इवेंट रखा है या तो फिर कोई पार्टी वगैरह जो है, तो मेरी जो डिस्प्ले बड़ी है उसके डिस्टेंस के अंदर बहुत ही काफ़ी लंबा डिस्टेंस है, मान लो कि 15 मीटर का है। तो उस डिस्प्ले के अंदर बीच में क्या मुझे रखना पड़ेगा, एक सिग्नल बूस्टर रखना पड़ेगा जो सिग्नल को बूस्ट करेगा, वरना मेरा कंप्यूटर है वो इतना आउटपुट नहीं दे पाएगा जितना कि उस एलसीडी या एलईडी को चाहिए, या फिर हमारे जितने भी मॉनिटर्स है उनको चाहिए होता है। तो ये वीजे बूस्टर ही हमारा काम करेगा। इसको वीजे एक्सटेंडर को बूस्टर भी नाम से जाना जाता है यहाँ पर। तो वो जो होता है वो एक पिन हमारे मदरबोर्ड हमारे कंप्यूटर के अंदर जाएगी, दूसरी पिन जाएगी हमारे बूस्टर के अंदर, ओके, दूसरा कनेक्टर, और वहीं से फिर वो एक और आपको पोर्ट मिलेगा, वहाँ से आप कनेक्ट करके आप सीधा मॉनिटर के अंदर लगा सकते हो। तो ये होता है वीजे बूस्टर। तो ज़्यादातर आप जो भी वीजे बूस्टर लगाते हो तो 5 मीटर हो गया या 8 मीटर हो गया, उसकी उसके बीच में ही लगाइए, ओके। जितना डिस्टेंस है उसके बीच में उसको कट कर, मान लो कि 10 मीटर है तो 10 मीटर का आधा कितना हो, 5 मीटर हो, तो 5 मीटर के दायरे में आप सिग्नल बूस्टर को लगाइए, काफ़ी हाई लेवल का आपको रिजल्ट मिलेगा, ओके, और प्रॉब्लम भी नहीं आएगी। तो ये एक्सटेंडर का ज़्यादातर कहाँ पर बहुत यूज़ होता है, जहाँ पर बड़े बड़े जो इवेंट्स होते हैं या फिर अगर कोई सेलिब्रिटी वगैरह जो होते हैं, तो जो यहाँ पर काफ़ी हाई लेवल के जो वर्कआउट होते हैं यहाँ पर, जैसे कि कोई का पार्टी वगैरह देखोगे तो उनके पीछे जो एलसीडी या कोई सिंगर्स है तो उसके पीछे भी बैकग्राउंड के अंदर एलईडी या एलसीडी या स्टार्ट करने के लिए, चलाने के लिए भी ये होते हैं। यहाँ पर कोई प्रोजेक्टर होता है, यहाँ पर प्रोजेक्टर को भी स्टार्ट करने के लिए ये भी बूस्टर यूज होते हैं। तो काफ़ी ये इम्पोर्टेंट वगैरह जैसे कि उसका आर्टिकल, उसका मॉनिटर वगैरह जो होती है काफ़ी डिफरेंट टाइप का होता है यहाँ पर। तो विजय स्टैंडर्ड जो होता है वो काफ़ी हाई लेवल का एक तरह का यूज, जैसे कि जब भी हम विजय पोर्ट वगैरह जो सिस्टम वगैरह जो होती है काफ़ी डिफरेंट मास की होती है। तो हम बात करते हैं कि कोई भी हमारा जो कंप्यूटर्स वगैरह जो होती है, यहाँ पर एक विजय बूस्टर जो होता है काफ़ी एक एक इम्पोर्टेंट रोल होता है उसका। तो नहीं तो वो देख सकते हो कि अगर स्कूल हो तो बिजनेस हो या फिर ऐसे कुछ इम्पोर्टेंट होता है, तो ये सिग्नल्स के लिए बहुत ही काफ़ी हाई लेवल का परफॉर्म करने का एक स्टैंडर्ड सिस्टम होता है यहाँ पर। तो बात करते हैं कि जब भी हमारा कोई भी सिग्नल कहीं पर भी हमारा हमारा वीक होता है, तो हमारे जो वीजीए पोर्ट्स जो होते हैं यहाँ पर कुछ ही लेवल पर, मतलब कि 2 मीटर या 3 मीटर तक ही वो काफ़ी परफेक्ट काम करेंगे। लेकिन जैसे उसको लॉन्ग डिस्टेंस में केबल काफ़ी बहुत ही लंबा टाइम, बहुत ही लंबा केबल रखा है आपने, तो ऑटोमेटिकली वो सिग्नल क्या हो जाएगा, डाउन हो जाएगा। क्योंकि वो सिग्नल जो है कुछ ही टाइम के अंदर, मतलब कुछ ही ट्रैवल के अंदर उतना उसको जो सिग्नल को रिसीव करने वाला जो सर्किट होती है, अब ये सिग्नल जो बनाकर भेजता है हमारा मदरबोर्ड भेजता है, जिसको कहते हैं आउटपुट पोर्ट कहते हैं उसको। लेकिन जो हमारे मॉनिटर के अंदर हम पिन लगाते हैं उसे कहते हैं रिसीव सिग्नल करने वाला एक सर्किट होता है। अब इन दोनों के बीच में जितने भी उसकी यहाँ पर इसकी जो ट्रैवल करने वाली जो सिस्टम्स होती है, ट्रैवल एक सिग्नल को रिसीव करने सेंड रिसीव करने वाली होती है, इन बीच में जितना लंबा केबल होगा उतना लंबे केबल डिस्टेंस के कारण वो सिग्नल हो जाता है वीक हो जाता है, और सिग्नल वीक होने के कारण जो रिसीव करने वाली सर्किट होती है उसको उतनी स्पीड में सिग्नल नहीं मिलते हैं, ना ही वो रिसीव करते हैं। यही मेन प्रॉब्लम होती है। तो एग्जैक्टली जो एक्सटेंडर्स जो होते हैं वो इसको क्या करते हैं, बूस्ट कर देते हैं उसी के जो सिग्नल जो होते हैं मदरबोर्ड के, वो ऑटोमेटिकली नहीं होता है। वो जब भी जैसे उसको सिग्नल्स मिलते जाएंगे वो उसी तरफ क्या करेगा, वो सिग्नल को बूस्ट करेगा उतना ही पावर के अंदर, उतनी ही फ्रिक्वेंसी के अंदर, और उतने ही यहाँ पर रिफ्रेश रेट के अंदर, ओके।
तो यहाँ पर जो रिफ्रेश रेट जो होता है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है। दूसरा होता है उसका कलर, तीसरा होता है कलर का सिग्नल्स, और चौथा जो होता है यहाँ पर उसकी ओरिजेंटल वर्टिकल सिग्नेचर, मतलब जो सिग्नल्स होते हैं, तो उसको बूस्ट करके ये एक्सटेंडर काम करता है। तो हमारा विची पोर्ट का पूरा कंप्लीट हो गया है यहाँ पर। अब हम नया पोर्ट पढ़ेंगे 7 SMPS। ओके, एंड उसके पोर्ट के बारे में, SMPS के बारे में तो थोड़ा बहुत मैंने समझा दिया था, लेकिन आज की 7 नाम का जो पोर्ट है यहाँ पे SMPS पोर्ट के बारे में मैंने पावर पोर्ट में तो समझा दिया था कि पावर पोर्ट क्या होता है, लेकिन SMPS अब नया हम स्टार्ट करेंगे मदरबोर्ड के अंदर वीडियोस को। तो हमारा 8 जो वीडियो हुए हैं यहाँ पर हमारे विजय पोर्ट के अंदर काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो देख सकते हो कि विजय पोर्ट क्या है, किस तरह से आपको पढ़ना है, तो आप कंप्लीटली समझे तब पता चल जाएगा आपको। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव नाइस डे, नेक्स्ट टाइम आई विल शो यू SMPS। सो थैंक यू। हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट SMPS पोर्ट के बारे में। सो थैंक यू। कोई भी कमेंट हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, और लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि नए नए रोज़ मेरे वीडियो मिलते रहे। सो थैंक यू। देख सकते हैं कि यहाँ पर और भी एक जैसे कि विंडो 10 के लिए भी अलग मैंने प्लेलिस्ट बना रखी हुई है। तो विंडो 10 के अंदर भी आप अलग अलग तरह की इन्फॉर्मेशन, जैसे तो कि विंडोज 10 के अंदर भी, तो विंडो 10 की भी आपको जानकारी मिलेगी यहाँ पर। डिफरेंट टाइप की अलग तरह की विंडो 10 की यहाँ पर सीरीज है। ओके, तो हर विंडो 10 के अंदर कौन कौन सी सेटिंग्स होती है, किस तरह की सेटिंग्स होती है, विंडो 10 के अंदर कौन कौन सी फीचर्स होती है, ये भी रखा हुआ है यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर आपकी विंडो 10 के अलावा कंट्रोल पैनल भी है। कंट्रोल पैनल के अंदर भी आपको जानकारी कंट्रोल पैनल क्या होता है। ओके, और आप जैसे कि कंप्यूटर हार्डवेयर का कोर्स आपको ये इम्पोर्टेंट है, या बेसिकली और कंप्यूटर नेटवर्क का भी कोर्स कंटिन्यू कर रहा हूँ यहाँ पर। ओके, तो जहाँ पर आपकी जिस फील्ड के अंदर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, साथ ही मैंने जीमेल किस तरह से बनाना, जीमेल क्या है, जीमेल पोर्ट फॉरवर्डिंग, जीमेल सिस्टम, जीमेल आईडी, जीमेल के अंदर क्लोडिंग किस तरह से करी जाती है, यहाँ पर जीमेल के अंदर किस तरह से हम लेबल क्रिएट करते हैं, यहाँ पर ये भी सिखाया मैंने यहाँ पर। ओके, तो आगे जाके आप देख सकते हो कि और भी बहुत सारे यहाँ पर वीडियोस है विंडोज 10 के यहाँ पर। ओके, तो मैंने पेटीएम, मिंत्रा, याहू, ट्विटर क्या होती है, ट्विटर के कौन कौन सिक्योरिटी फीचर कौन कौन से, फेसबुक क्या है, फेसबुक के अंदर कौन कौन से फीचर्स वगैरह होते हैं यहाँ पर मैंने बताया यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि और भी बहुत सारे आपको बेसिक कंप्यूटर यूजर पर क्लिक करना है यहाँ पर, बेसिक कंप्यूटर नॉलेज के ऊपर, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और जब तक अपना आपको कोई कंप्यूटर की नॉलेज नहीं तो आप बेसिक पे ही स्टार्ट कीजिए। ओके, तो ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए। और कुछ में फ्रॉड कॉल वगैरह होते हैं, कुछ वेबसाइट, कुछ कमांड के अंदर क्या करना है, कम फायरवॉल किस तरह से यूज़ करना है, ये भी मैं बताया यहाँ पर। तो मैं आगे नेक्स्ट लेवल पर बताऊंगा। ओके, एंड्रॉइड का भी मैंने समझाया, एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन के अंदर क्या होती है किस तरह से। तो वीडियो पर जैसे क्लिक कर तो बहुत सारा कुछ वीडियोस मिलेंगी, लेकिन मैं कहूँगा कि आप प्ले लिस्ट में जाकर ही हर तरह के यहाँ पर वीडियोस को कंटिन्यू करें। ओके, तो सभी वीडियोस जो होती है पार्ट वाइज होती है। ओके, तो हर पार्ट के अंदर आपको अलग तरह की नॉलेज मिलेगी। ओके, और कोई भी क्वेश्चन होता है आप मुझे कर सकते हो। अभी ये जो मेरा नेम है वो पुराना नेम है क्योंकि मैंने रखा हुआ है, लेकिन जो रियल नेम है आपको इस तरह से सर्च करना है यूट्यूब की प्लेलिस्ट के अंदर, आपके मोबाइल के अंदर, और आपके कंप्यूटर के अंदर भी आप यूट्यूब चलाते हो तो इस तरह से आपको कंप्यूटर नॉलेज ट्रेनर यही नाम एंटर करना है। लेकिन मैं पुराना नाम इसलिए रखा हुआ है क्योंकि आपको पता चले कि ये दोनों चैनल एक ही है मेरी। ओके, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो, हैव नाइस डे, नेक्स्ट टाइम आई विल कंटिन्यू न्यू टॉपिक, मैं नए कंप्यूटर में कंटिन्यू करूँगा। ओके, तो थैंक यू।